सो हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं बोया माइक नॉइस के बारे में, क्योंकि गाइस देखिए मैंने भी एक बोया का माइक बाय M1 माइक को परचेस किया था। इसमें बहुत सारा नॉइस आता है गाइस, फ़ोन में भी लगाओ तो नॉइस आता है, कैमरे में भी लगाओ तो नॉइस आता है। समझ में नहीं आ रहा है गाइस, अभी न्यू माइक है तो नॉइस क्यों आ रहा है। तो गाइस अगर आपके माइक में भी नॉइस आ रहा है तो प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, मैं 2-3 तरीका आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए गाइस, यह है हमारा बोया का M1 माइक, बहुत ही बेहतरीन माइक है गाइस, सब यूट्यूबर इसको यूज करते हैं। क्या है, इसमें बहुत सारा फेंक भी रहता है गाइस, तो इसमें दिक्कत है। तो गाइस देखिए, अगर आपका माइक में नॉइस आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं। पहले इसको ओपन करके यहाँ पे यहीं पे आपका सेल लगता है। तो गाइस पहले तो जो ये सेल है इसको निकालिए बाहर, और इसके बाद क्या बोलते हैं, जो ये सेल जो मतलब कि जो नंबर है इसका, 1 मिनट में सेल को बाहर निकाल लेता हूँ। तो गाइस देखिए हम लोग का सेल बाहर आ चुका है। तो एक बहुत छोटा सा सेल है, दिखेगा नहीं कैमरे में। तो गाइस यही सेल आपको मार्केट से जाके ला के इसमें डाल देना है गाइस। और अगर आप फ़ोन से भी शूट कर रहे हो, यहाँ पे तो ऑप्शन रहता है कैमरा स्मार्टफोन का। अब दोनों में आप सेल लगा के देखिए अगर आपका नॉइस आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पहला प्रॉब्लम, अगर प्रॉब्लम माइक में नहीं होगा तो फिक्स हो जाएगा। और दूसरी चीज़ गाइस, जो ये 3.5 mm जैक है, ये गाइस हर चीज़ में सपोर्ट नहीं करता, किसी से फ़ोन में सपोर्ट नहीं करता है। तो आप क्या है गाइस, दूसरा फ़ोन यूज करके देखिए, जो अगर आप अपने फ़ोन में लगा रहे हैं तो उसमें यूज नहीं हो, मतलब उसमें सपोर्ट नहीं कर रहा, तो आप दूसरा फ़ोन लगा के देखिए। अगर उसमें सपोर्ट किया तो ठीक है, माइक सही हो गया है, सही है। और उसमें भी सपोर्ट नहीं किया गाइस तो एक तरीका और है, क्या कर सकते हैं फिर उसके लिए। हाँ, उसके लिए फिर कुछ नहीं कर सकते गाइस। तो जब भी बोया माइक लेते हैं बहुत ही सावधानी से माइक को लीजिए, और जैसे भी माइक आता है ना उसके बाद आप तुरंत उसको चेक करिए गाइस फ़ोन में लगा के, और चेक करिए कि उसमें नॉइस मतलब कि अच्छे से आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और नहीं आ रहा है तो आप बहुत मतलब उसको तुरंत रिटर्न कर दीजिए। तो गाइस अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए गाइस, और अपने भाई को सपोर्ट करिए।